तो ये है जी, ये वाली जगह है, इस पे हमने रख के हिट करना है ताकि ये जो साइड की जो पतरी है ये बाहर आ जाए, एक यहाँ से एक यहाँ से। उसके बाद ये पीछे नेट लगा है बड़ा, वो वाला खुलेगा, नहीं तो नहीं खुलेगा। तो ये काफ़ी हार्ड है। टूल हमारे पास ज़्यादा नहीं है, बस ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, इनके साथ ट्राई करते हैं। ये खोलने की कोशिश करते हैं, पहले इसके साथ ट्राई करते हैं। एक तो ऊपर की साइड से तो थोड़ा लूज़ हो चुका है, ये नीचे वाला नहीं हो रहा है, ये वाला। तो ये टूट जाएगा मुझे पता है, मगर क्या करें, करना पड़ेगा। तो ये चीज़ खोलनी थी जी, ये सामने चेक करें, ये ऊपर की साइड और नीचे की साइड, इनको ऊपर करना था। तो ये हमने बनाया जी होम मेड देसी जुगाड़ है, चेक करें। ये साइकिल का एक्सल था पीछे का व्हील का, तो इसको हमने रगड़ाई करके टूल बनाया है होम मेड। तो अभी खोला, ये बाकी सारे जितने भी टूल हैं ये बेकार गए हैं। तो अभी खोलते हैं नेट, देखते हैं ये खुलता है या नहीं। तो अभी एक प्रॉब्लम आ चुकी है, ये 36 mm का जो सॉकेट है ये इस पर है तो पूरा है, मगर ये लंबा होना चाहिए इतना, क्योंकि जो इसका अपना ये नेट होता है ये थोड़ा बाहर की तरफ है इतना सा, तो ये उसी पे जाके बैठता है। तो जो ओरिजिनल नेट है वो पीछे है, तो ये थोड़ा सा इसका डबल होना चाहिए ताकि ये उसको पकड़ सके और खोल सके। तो ये कुछ होता है जी, जब आप कोई मैकेनिकल काम करने लगें तो स्पेशल टूल नहीं है हमारे पास, बहुत सारे बेसिक टूल्स थे। अभी जाते हैं तो इसी का सेम साइज़ का थोड़ा सा लंबा कहीं से ढूंढ के लाते हैं, अगर मिल गया तो काम कंटिन्यू करेंगे। देखते हैं जाके बाज़ार में आगे पीछे चेक करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सबका? ठीक ठाक है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू माय वीडियो। तो जैसा कि आपने देखा है, हम एक काम कर रहे थे और उसमें हमारे पास इशू आ गया था, तो काम स्टॉप हो गया था। तो वो इशू ये था, एक हफ्ते तक स्टॉप रहा है। आज एक हफ्ते के बाद ये चीज़ हमारे पास पहुंची है। तो किधर गया पुराना वाला? एक टूल था हमारे पास जो इसमें फिट नहीं आ रहा था, ये टूल। तो ये हमें चाहिए था, हम चेंज करने वाले हैं जी। सीवी जॉइंट इसको बोल रहे हैं, सीवी एक्सल कुछ लोग बोलते हैं, कुछ लोग इसको ड्राइव शाफ्ट बोलते हैं, जो भी बोल रहे हैं। तो आप अपने हिसाब से देख लें। ये चीज़ है, फ़ोटो में देखें। तो ये चीज़ चेंज करने वाले हैं। और इसके जो फ्रंट टॉप पे एक नेट लगा होता है, ये वाला, ये तो ये यहाँ पे टायर से बाहर होता है। तो पहले इसको लूज़ करना पड़ता है, उसके बाद टायर निकालो और इसको खोलो और फिर ये खुलता है। तो उसके लिए 36 mm की चाबी चाहिए थी, मगर ये थी छोटी और ये लंबी हमें चाहिए थी। देखें, छोटी वाली जो है यहाँ पे लगती नहीं है, क्योंकि उसका अपना जो नेट बाहर आ रहा है उसके साथ यहाँ अटैच हो जाती थी, तो ये पूरी नेट पे चढ़ती नहीं थी। तो हमने ये ऑर्डर की थी और 7 दिन 8 दिन के बाद आ जाई है। और ये फिर ऐसे, ये भी पूरी तरह नहीं चढ़ती है, मगर इसमें कुछ कदरें चढ़ती है। तो इसको अब लगा के इसको खोलने की कोशिश करते हैं, अगर तो खुल गया और उसके बाद फिर बाकी का काम है। तो आज का काम यही है, हमने ये ड्राइव शाफ्ट जो है इसको चेंज करना। हमारी लीक है, वो आपको दिखाते हैं अंदर से। तो पहले हम इसको लूज़ करने की कोशिश करते हैं और टायर खोलते हैं, फिर मज़ीद आपको आगे दिखाते हैं आज। तो ये इतना इजीली नहीं खुलता होता है, बहुत ही टफ काम होता है इसको खोलना। और अभी हम ट्राई करते हैं। नहीं, ज़्यादा जोर लगाया तो ये रॉड टूट सकता है, तो इसलिए कुछ जुगाड़ करते हैं। हाथ से तो मुश्किल है। हिल भी नहीं रहा है, तो अब इसका जुगाड़ करते हैं। कुछ नीचे रख के कोई लकड़ी का पीस रखते हैं और फिर इसके ऊपर खड़े होते हैं। तो इसको नीचे से कुछ सपोर्ट चाहिए ताकि जब इस पे खड़े हो तो ये खुले, मगर एग्जैक्टली बराबर की कोई चीज़ नहीं मिल रही। ये ऐसे रख लेते हैं, थोड़ा सा ही फ़र्क है फिर।
चलो खुल गया जी। टेक्निक हमारी काम आ गई है, नहीं तो ये एक बार अटक जाता तो हमारा काम जो है ना ख़राब हो जाना था। ये अभी फुल ना खोलें, अभी बस इसको थोड़ा और लूज़ करते हैं ना, ताकि टायर उतारें तो इजीली खुल जाए। तो ये सबसे टफ काम था और अभी फिर से अटक रहा है, पता नहीं क्यों। बस ठीक है। ये कहाँ अटक रहा है भाई, कुछ इशू आ पहले टायर खोल के देखें। है? नहीं, ये क्यों अटकता है? ये नेट तो नहीं ख़राब या चाबी तो नहीं ख़राब होगी? नहीं, ठीक है, चलें टायर खोलो जल्दी से। तो गाड़ी जैक पे लगा दी है और एक एक्स्ट्रा स्पॉट लगा दी है, ताकि जैक अगर गिर जाए तो सेफ्टी हो, इस पे रुक जाए। वैसे एक और एक्स्ट्रा हमारे पास, मगर इतना इनफ है। तो सेफ्टी ज़रूरी है, जैक कभी भी स्लिप हो के गिर सकता है। खुल गया जी। अब बस इसको ये गया उतर, इसी को गाड़ी के नीचे भी रख दें मज़ीद एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए यहाँ पे। और ये वो नट है जिसको हमने लूज़ किया है। अब इसको मज़ीद खोलते हैं जी, किधर है। और इसको निशानी पता है क्या इसके ख़राब होने की? आप ड्राइव शाफ्ट को पीछे से पकड़ें, लाइक ये रहा, मेरा हाथ नहीं जा रहा और ये आवाज़ आ रही है। अभी तो नेट लूज़ है, इधर देखें, अभी नेट लूज़ है इसलिए मूव हो रहा है। मगर जब नेट टाइट हो, गाड़ी को उठा के नीचे से चेक ऐसे ठक ठक करे तो समझ लें ख़राब है। तो लीक भी है, वो भी दिखाते हैं आपको। और अभी इस नेट को खोलते हैं। ये आ गया जी नेट। और ये वो लॉक था जिसको हटाना पड़ता है पहले, उसके बाद ये खुलता है, सेफ्टी के लिए होता है ये। और अभी इसको थोड़ा सा हिट करते हैं यहाँ से, या पहले नेट खोल लेते हैं, उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा हिट करेंगे और ये लूज़ होगा। ये नेट खोलो। एक तो हमने इसका ये जो स्टीयरिंग वाला ये रॉड है, इसको अलग करना इससे। और एक हमने जो नीचे आर्म है इसकी, स्विंग आर्म बोलते हैं या जो भी, इसको भी अलग करना इससे। उसके बाद ये इधर मूव होगा और ये वाला पीछे की तरफ मूव होगा, फिर खींच के निकालेंगे रॉड को। तो कोशिश करते हैं पहले इसको खोलने की। अगर नेट ठीक से खुल गया तो काम हो जाएगा, अगर नेट कोई फंस गया तो फिर वही इशू पुराना। ये चीज़ देखा, थैंक गॉड इजीली लूज़ हो गया, कोई इशू नहीं बना। तो ये तो खैरी सलामती खुल गया इजीली। तो अब दूसरे की बारी है, वो नीचे है छोटा सा इधर। ये वाला बहुत टाइट है, खुल तो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। लूज हो गया है। ओ भाई कितना लंबा है, नलका नलका जैसे नलका नहीं पानी निकालने वाला, वही है। पक्की बात है, निकल भी रहा है या नहीं? निकल रहा है। अब आ गया, किधर गया? ओए बस आ गया। आजा आजा, ये था। दोनों एक जैसे ही हैं, 17 mm। तो अब जनाब इसको हटाना है, इसको किसी चीज़ से हिट करेंगे। हथौड़ा किधर है? मगर हथौड़े से उसका नेट ना ख़राब हो जाए। इसको रखते हैं नीचे। बिस्मिल्लाह। इसको वैसे खोलने का एक टूल होता है, यहाँ से इसको ऊपर उठा लेता है नहीं है हमारे पास। एक काम कर, इसका स्टीयरिंग घुमा, पूरा टायर उधर कर। नो
इस पे अगर हिट किया तो इसका नेट ख़राब हो जाएगा आगे से। तो हमने ये डिसाइड किया जी, इन चीज़ों को नहीं उतारते हैं, इसको वापस लगा दिया क्योंकि ये निकल भी नहीं रहा था। अब दूसरे तरीके से उतारेंगे, ये तो खुलेगा और ब्रेक कैलिपर खोलेंगे और फिर इसको इधर मूव करने की कोशिश करेंगे। मगर ये वाला हमसे नहीं खुल रहा था, इसका टूल होता है एक स्पेशल, मगर मैंने ज़्यादा इसे ज़ोर आजमाई नहीं की कि टूट ना जाए। अब ये थोड़ा सा टफ़ है, ये नट की हालत देखें, अगर ये खुल गए अगर टूट गए तो काम स्टॉप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूव तो हो रहा है कुछ, क्या मूव हो रहा है? नेट ही, हाँ पहले ये सारा मूव हो रहा था, अभी सिर्फ नेट है। अच्छा ये वाशर होगा, अच्छा एक तो लूज़ हो गया है। को हमने काफ़ी दिन WD-40 मारते रहे। WD-40 हमने मार के रखी हुई है 7 दिनों से, 2-3 बार मारी है, तो शायद इसलिए इजीली मूव हो गए, नहीं तो ये बहुत रफड़ पड़ जाता है भाई, पंगा पड़ जाता है। चलें जी, अब इसकी खुशी है, खुल गया। अब ही खोलते हैं कैलिपर और एक ही बार हटा के आपको दिखाते हैं सारा कुछ। तो ये अभी हमने 2 नट इधर से निकाले हैं, कैलिपर उतार के उधर हैंग कर दिए और अभी इसको आहिस्ता आहिस्ता मूव करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें अंदर से मूव हो रहा है और नीचे से भी अगर निकल जाए तो अच्छा है। थी ये नीचे वाला पार्ट भी जो है ना उतारना बनता है वैसे। उफ, इसमें हाथ फंसेगा मेरा किधर। ये देखें, अभी इसको बस यहाँ से पीछे करना है। मैं ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहा था, कुछ टूटे ना, आराम से देख के करते हैं। ये देखें जी कितना इजीली निकल गया है। ये सेंसर केबल हटानी पड़ती है, स्पीड सेंसर, ये सारी केबलें, और ये बिल्कुल इजीली अब खींचेंगे तो आराम से निकल जाएगा। मगर उससे पहले नीचे एक पेन सा होना चाहिए, ऑयल भी निकल सकता है, तो वो ऑयल रखते हैं नीचे डब्बा और फिर इसको खींच के निकालते हैं। हिल रहा है कुछ निकलने की ट्राई कर रहा है, नहीं घूम रहा है थोड़ा बहुत। रबड़ ही खींच रही है, पीछे से नहीं मूव हो रहा। पीछे से नहीं, मेटल नहीं मूव हो रहा, तो मेटल ही होना, ये रबड़ क्यों मूव हो रहा? थोड़ा बहुत हो रहा है। एक मिनट, हुआ मूव हो रहा थोड़ा बहुत बस। हुआ टूट गया थोड़ा या नहीं? थोड़ा सा बाहर आया, ऑयल भी नजर आ रहा है थोड़ा सा। स्लोली, ये इस तरह नहीं होएगा। नहीं यार, नहीं इस तरह नहीं निकलेगा। तू बाहर हो एक मिनट। ठीक है, अंदर आए। अच्छा, कोई सांस में बहुत दूर है, रहने ट्राई करने नहीं तो प्लास्टिक ले जाए। न्यूट्रल करने वाला चाहिए है तो पर नहीं, न्यूट्रल भी क्या भैरू ही ना बह, वो लूज होनी है। मैं फासन फिरन वाला ठीक है, खला लेना था, खला इधर आ ठीक है, ये मूव नहीं हो रहा है ना। मुश्किल नहीं से सीखना मैंने ये स्क्रू तो नहीं खोलने पड़े। थोड़ा थोड़ा ठीक है, झटके काट देगा ना, सट से उसने को मेरे कुछ सोचने कुछ शायद है जी तैवान नहीं है, कुछ लोहे ना लोहे फंसा था ग्लूकोज दे बाहर उसी तरीका है, मगर ये प्लास्टिक लीजिए थोड़ा एक्सेस लगने
इसी खोलने बहुत जाइए खोल बल्ले बल्ले हैं? 10 नंबर नीचे आप ही चुकता है नेट इसमें खोल है ले ऐसा ऊपर ही थी इधर कितने ये क्या था बुन मतलब कितने 2-3 बुन वो तो बगैर इसमें गया ओए राज है ना सही वो है इतना कोई नहीं कुछ भी जो सीखने नहीं आता है ये थोड़ा इजी है ना तो कोई शय बड़ी बड़ी एक मैं सीखा। ना मैं सब फसाओ बात में साउंड है फिर में आ जाएगा साउंड फिर में आ है तो ये प्लास्टिक हम उतार रहे हैं ये हमारे रास्ते में आ रहा है बिल्कुल अभी थोड़ा सा एरिया खुला है तो ये हमें बहुत टफ टाइम दे रहा है ये अटक चुका है ये निकल नहीं रहा है यहाँ से तो अभी थोड़ा सा एरिया खुला है और अभी कोशिश करते हैं इसको निकालने की क्योंकि ये जो बार है ये इससे अलग हो चुका है समझ रहे हैं ये इसके अंदर ऐसे फिट होता है ये वाला मगर उस जो चूड़ी है बैरिंग है उसमें से ये निकल चुका है तो वो चीज़ वहीं पे फंसी हुई है उसको निकालने की ट्राई कर रहे हैं मुश्किल हो गया काम 1 2 3 गो बिस्मिल्लाह खींचने की बात ही नहीं है ओ खुल जा भाई थोड़ा सा गैप आया है हल्का सा ये इंजन का ये जो केस है यही ना टूट जाए गाड़ी ना गिरा देना यही फिर 1 2 3 गो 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 कम ऑन गाड़ी ना गिर जाओ मेरे पे नहीं गिरते थोड़ा गैप ज्यादा हो गया जोश मारने पे थोड़ा दूं या थोड़ा क्या पता 1 2 3 गो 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 व्हाट वी थोड़ा दे भाई थोड़ा दे ये नहीं चलो जी बिस्मिल्लाह ये भी सही नहीं है ये सारा लोहे का हो ना फिर और थोड़ी बात अब ये रबड़ है इसमें लचक है पूरा बेंड हो ओ, गया ये बेंड हो गया है पावर देखिए इसकी कितनी पावर है इस चीज की खुल नहीं रही है खुलेगा इंशाल्लाह बाजू को लग रही है यार इधर से उधर से खुल गया डिम डिम सिम सिम निम निम हाँ काफ़ी ज़्यादा बाहर आ चुका है पहले से ज़्यादा आ चुका है ये देखो नहीं ये देखो ये थोड़ा सा गैप आ चुका है अभी खुलेगा पीछे अभी खींच के देख थोड़ा सा यहाँ से हल्का सा झटका दे के देख थोड़ा ये पहले अंदर मूव कर थोड़ा ये अंदर की तरफ लगा ये रबड़ नहीं तुम ये डंडा ही निकाल के ले आएगा और इसमें से ऑयल निकल रहा है पहले ही मैं जा रहा हूँ भाई काम पे तुम जानो तुम्हारी गाड़ी जाने अब ये जो लोहे की चीज़ें हमारे पास इधर पास आओ अब यही बैंड हो जाती हैं ये जो चीज़ें हमारे पास अब इससे ज़्यादा मोटी कोई शय नहीं है लोहे की तो यही उल्टा इधर से बेंड हो जाती हैं ये भी बेंड हो जाती हैं आपको चाहिए मजबूत चीज़ जिससे एक बार ऐसे करें और निकल जाए तो ये देख सकते हैं जी लूज़ हो चुका है अपनी बाजू भी तोड़ी है यहाँ से इधर लगी है बड़ी ज़ोर से और अभी लूज़ हो गया और तेल बाहर आ रहा है गेयर ऑयल और अब इस पूरे को निकालते हैं स्लोली बिस्मिल्लाह निकलेगा नहीं बाप रे इसी से लूज़ करते हैं थोड़ा सा और इसके जो अंदर वाशर थी आई थिंक वो डैमेज थी वो भी नहीं डालेंगे ये देखें आप बड़ी अजीब सी स्मेल हो ओहो खैरियत है अब ये लूज़ पूरा लूज़ वेट गिर जाएगा तू छोड़ इसको छोड़ दे आगे से पकड़े ना ओइल बिस्मिल्लाह जी छोड़ दे
ऑयल चेक करें कितना ज़बरदस्त निकल रहा है, स्मूथ ठीक है। स्मूथ। ठीक है, मगर काफ़ी लीक हुआ था, स्मेल बड़ी अजीब सी है इसकी। एक मिनट को कपड़ा दे या टिशू दे या इसको पकड़ के निकालिए, अभी ये तेल गिराएगा हर तरफ से। तो जब तक ये ऑयल ड्रेन होता है हम बाहर निकलते हैं, थोड़ा सांस वांस लेते हैं। गोडे गिट्टे जब फारग हो जाए ना तो ये हिसाब होता है इंसान का भी, ये इसका गोडा ही समझ लें। और ये देखें ये लूज़ हो चुका है अपनी जगह से। यहाँ पे इसकी ग्रिप होती है ना, यहाँ पे 3 बैरिंग होते हैं आपस में गोल गोल, उनके अंदर इसकी फिटिंग होती है। मगर ये देखें, ये देखा आपने लूज़ हुआ है, ये अपनी जगह पे नहीं है इसकी। हाँ अब बैठा है ये, इसको यहाँ पे होना चाहिए। तो कुछ गड़बड़ है, ये तो बाद में देखेंगे। अभी पहले चेक करते हैं पुराना और नया एक जैसे हैं या नहीं, सारा कुछ यहाँ पे रख के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, न्यू पार्ट आ गया जी। आई होप के बिल्कुल बराबर हो सब कुछ। दिखने में तो क्या ज़्यादा छोटा लग रहा है हैं? ओ भाई छोटा मुझे लग रहा है, क्या सीन है? सेम ही है। ये इसका छोटा क्यों लग रहा है? थोड़ा बहुत इसकी रबड़ बड़ी लग रही है, इसकी रबड़ छोटी लग रही है, क्या सीन है भाई हैं? इसका जोल खुला होगा ना। हाँ ये भी हो सकता है, ये यहाँ पे होना चाहिए इसको। ये खुला हुआ है इसका। चलें अब लगा के देखते हैं। और ये एक पिन होती है स्पेशल, ये नहीं गिरानी है हमने, ये याद रखनी है। ये पिन होती ये है जो लगाते वक्त इसको ऊपर वाली साइड होना चाहिए पिन। वो मुझे पता है। और ये एक नेट है जो इन्होंने साथ नया भेजा है, पुराना वाला जो उधर हमने तोड़ के रखा हुआ ये वाला। तो इसका आगे लाकर नहीं है भाई, है कोई पुराना लगा देंगे, कोई मसला नहीं है। तो ये हो गया जी बराबर है। अभी इसको वो तेल निकल रहा है और उसके बाद हमने इसकी रबड़ की वाशर जो है वो चेंज करनी है। सील किधर है? ये वाली, ये इसकी ऑयल की सील है, ये भी हम चेंज कर देंगे ये वाली। अगर होगी तो, हमारे पास कोई स्पेशल टूल नहीं है, बस कोशिश करते हैं हो जाए। तो आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता चलूँ, ये चेक करें कितना ऑयल लगा हुआ है सारा। ये इसकी जो सील है ये भी लीक होगी या कुछ मसला होगा, उसकी वजह से ऑयल निकलता था और ड्राइव शाफ्ट पे पड़ता था। और जब ड्राइव शाफ्ट घूमती थी तो ऑयल इधर इधर उधर उधर ऊपर तक, इंजन के ऊपर जाओ ना, बाहर बोनट खोलो वहाँ तक शो होता था। तो मुझे लगा ऊपर से कुछ लीकेज है, तो ये अभी पता चला इसकी वजह से लीकेज है। और ये हम सील चेंज करेंगे अगर बराबर साइज़ की निकली। और उसके बाद इसका पुराना ऑयल यहाँ से ड्रेन करेंगे, यहाँ नीचे नट है, और फिर ऊपर से रीफिल करेंगे नया ऑयल। और अभी आपको वाशर निकाल के दिखाते हैं इसकी जो सील है वो कैसी है। और ये उसकी वजह से ये डैमेज हुआ है, देखें एक चीज़ के टूटने से हमारा ये भी डैमेज हुआ है चीज़। सील ऑयल सारा निकला है, ये सारी बॉडी पे देखें कितना ख़राब हुआ। और अभी भी काफ़ी निकला है ये देखें, और ये भी काफ़ी गंदा है। तो गाड़ी 2 लाख से ज़्यादा चली हुई है और गेयर ऑयल चेंज करना बनता था, मगर चलें इसी बहाने आप वो भी करेंगे। और अभी देखते हैं सील निकाल के कि निकलती कैसे है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, निकलती भी है या नहीं। काफ़ी सख्त लग रही है, रबड़ है यार, अटका हुआ है कहाँ। ओए मुझे लगता है टूटेगी। अब जाने दे, जो भी होगा देखा जाएगा, अब कुछ नहीं हो सकता भाई। और हमारे पास कोई टूल नहीं है इसको लगाने के लिए स्पेशल, बस यही है। और इसके जो सरफेस है उसको भी बचाना है, वो डैमेज ना हो। इसका जो बॉडी है निकल ही नहीं रहा भाई, निकल ही नहीं रहा भाई। ओहो हो, टूट गई है, निकल नहीं रही है। इतना क्या यार इसमें वो है। आ जा भाई आ जा। ये देखें इसमें से तारें निकल के आ रही हैं, मगर इसकी जो बॉडी है वो नहीं निकल के आ रही है। क्या वजह है? और टूल दूँ? और टूल क्या देना, अब इसी से होगा जो होगा। क्या कुछ दे, पतली सी चीज़ दे, पेचकस पतला या कुछ। तो ये सील निकालना भी काफ़ी टफ काम है जी, जब तक टूल ना हो आपके पास। तो इसके साथ ये देखें हिट करा करा के थोड़ा सा लूज़ किया है, काफ़ी ज़्यादा टूट गई है ये देखें। और ये देखें ये अभी चली है। और ये देखें कितना टफ काम है। अगर आपके पास सही से टूल ना हो तो आप जुगाड़ उगाड़ किया है हमने। और ये सील है
और नई सील डालने से पहले एरिया को क्लीन करेंगे और पुराना ऑयल यहाँ से ड्रेन करेंगे। तो चाबी दो, मैं इसको खोलूँ, ये ड्रेन हो सारा। नो, ये नहीं खुलेगा ऐसे भाई, पोजीशन ही मेरी सही है। नो, 100% नो, बहुत सख्त है। ऊपर से ऑयल पहले निकल जाए ना, वेट कर लो, पूरा ड्रेन हो ले फिर आराम से, क्योंकि अंदर गिर जाएगा, निकाल दे। रास्ते में आ जाता है, ये नहीं गिरेगा, वो टाइट। तो हम जनाब होम मेड टूल्स बना रहे हैं। तो ये टूल जैसा कि ये बराबर किया है हमने, कट करके सारा कुछ लेवल किया है। तो ये वाशर आ गई न्यू, ये वाली आ गई ओल्ड। तो इसको उसमें बिठाने के लिए अब किसी चीज़ से हिट तो करना था हमें, इसलिए ये पाइप आएगा एग्जैक्टली, ये देखें फिट यहाँ पे इसके बाहर, और फिर पीछे से हल्का सा हिट करेंगे और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगी। अगर दूसरी तरह इस चीज़ से हिट करते तो ये भी बराबर नहीं आ रहा था, ये देखें बिल्कुल ये जो चीज़ आ रही थी डैमेज हो जाती। तो ये पाइप थोड़ा खुला है, एग्जैक्टली ये चीज़ इसके अंदर आ जाती है, ऐसे बैठ जाती है। तो पीछे से हिट करेंगे और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगी। तो इसको बोलते हैं होम मेड टूल्स। ये एल की मूव हो गई है, नेट नहीं खुला, ये बहुत सख्त है। क्या करना है फिर? ये देखो एल की थोड़ी सी टर्न हो गई है, ट्राई करो एक दो बार, वरना रहने देते हैं। इतना टाइट नहीं होना चाहिए। अब ये जो ड्रेन बोल्ट है दोस्तों, ये खुल नहीं रहा है, इतना टाइट है कि इसको जो एल की लगती है वही टेढ़ी हो गई है। वो और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। और ये जो चाबी है ये तो छोटी है, ये भी टूट जाती है, इतना टॉर्क नहीं है इसमें। ये अभी देखें, बिस्मिल्लाह, कुछ मूव हो रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है, इतना टाइट पहली बार देखा है। अरे भाई गर्दन में दर्द हो गया। ये फैक्ट्री से फिटेड है, इसीलिए कभी खुला नहीं है, इसलिए इतना टाइट है। तो जो फैक्ट्री से टाइट हो गए आते हैं वो पता स्पेशल मशीनों से होते हैं, प्रॉपर अपनी टॉर्क पे सेट होते हैं। खुल तो गया आई थिंक, पर मैं थक गया हूँ, मेरी पोजीशन ठीक नहीं है भाई, मेरी गर्दन, हाथ। जब पोजीशन ठीक ना हो ज़्यादा थकावट होती है कोई काम करने में। वो निकल आया। अब इसको दूसरे से खोलते हैं, इससे। हाँ जी, और पीछे बॉडी के साथ अटैच हो रहा है, थोड़ा ये पीछे कर ले। वो फंस गया, ओ भाई फंस गया। थोड़ा पीछे करें, वेट बाहर जाएगा। और तुम्हें बाहर की पड़ी है, मेरी चाबी फंस गई है। ये ले, हो गया। क्या बोला था? वो पीछे की जोड़, वो पूरा। अब ये जो गेयर हो जाए, ये पता है हम कहाँ यूज करेंगे तुम्हें पता है? मेरे ये वाला हम जो बाइक का चैन है ना, उसको ल्यूब करने के लिए ये वाला रिसाइकल करेंगे हम। तो यही गेयर ऑयल हम यूज करते होते हैं नॉर्मली बाइक के जो चैन है ना उनमें। तो हमारे पास चले एक्स्ट्रा यूज्ड आ गया, हम यही यूज करेंगे। इतना बुरा भी नहीं था, ठीक नहीं गंदा, बाहर निकालेंगे पता चलेगा। तो अब जब तक दोस्तों ये ड्रेन होता तब तक हम चलते हैं, खाना वाना खाते हैं। अब इसको टाइम लगेगा, फिर वापस आके बाकी का काम करेंगे। चलो जी।